नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हैं छाती और गले में जमा कफ निकालकर काली और सूखी खांसी को भी दूर कर देगा ये नुस्खा। बदलते मौसम में अक्सर हम बीमार पड़ जाते हैं। हमें खांसी, जुकाम या छाती में बलगम जैसी समस्या हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति को यह समस्या हो जाए और उसका पीछा न छोड़े तो ऐसे में हमारा इम्यून सिस्टम कमजोर होना सबसे बड़ी वजह बनता है। जब हमारा इम्यून सिस्टम कमजोर होता है तो जुकाम, खांसी, सर्दी, गले की खराश, मांसपेशियों में दर्द जैसी समस्या से हम ग्रसित हो जाते हैं। ऐसी समस्या को दूर करने के लिए अक्सर हम दवाई लेते हैं, जो कि हमारे शरीर के लिए काफी ज्यादा हानिकारक होती है। यदि आप इन समस्याओं से राहत पाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बराबर एंटीबायोटिक दवा खाने की जरूरत है। ऐसा आप मानते हैं तो ये आप बिल्कुल गलत मानते हैं। हमें एंटीबायोटिक दवा की बजाय कुछ ऐसे प्रयोग करने चाहिए, वो भी घरेलू, ताकि हमें कोई साइड इफेक्ट नहीं हो, क्योंकि इन दवाइयों का हमारे भीतरी अंगों को नुकसान पहुंचाना लाजमी है। दोस्तों, आयुर्वेदिक घरेलू उपचार ऐसे में कारगर होते हैं जो संक्रमण से हमें बचाते हैं और शरीर के किसी भी अंग को नुकसान नहीं पहुंचाते। आज के इस वीडियो में हम आपको एक काढ़ा बताते हैं। इस काढ़े से आप इन समस्याओं से छुटकारा बहुत जल्दी ही प्राप्त कर सकते हैं। यह काढ़ा आपके इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और होने वाले संक्रमण से आपको बचाता है। इसे तैयार करने के लिए आपको अदरक, शहद, तुलसी के पत्ते जैसी चीजों की जरूरत होगी। काढ़ा बनाने की विधि अब हम आपको बताने जा रहे हैं। इसके लिए पहला तरीका है, आप काली मिर्च, तुलसी के पत्ते और अदरक को एक साथ पीस लें और इन्हें पानी में उबाल लें। आप चाहे तो इसमें शहद भी मिला सकते हैं। यह काढ़ा सर्दी खांसी के लिए अद्भुत है। दूसरा तरीका, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर 1 कप पानी में उबाल लें और 1 चम्मच शहद मिलाकर इसका सेवन करें। तीसरा तरीका, 1 कप पानी में गिलोय का लगभग आधा चम्मच चूर्ण उबाल लें। यह काढ़ा पाचन को ठीक करता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इतना ही नहीं, यह फ्लू के लक्षण से भी लड़ता है। नमक का पानी और बेकिंग सोडा भी सर्दी, खांसी और बलगम को निकालने में सहायक है। यदि आप दिन में 2-3 बार नमक के पानी के गरारे या बेकिंग सोडा मिलाकर गरारे करते हैं तो इससे छाती में जमा बलगम, खांसी जल्दी दूर हो जाता है। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।